प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप आज? बच्चों हम प्लस टू का चैप्टर डिफरेंशियल इक्वेशंस करने जा रहे हैं। तो डिफरेंशियल इक्वेशंस करने से पहले हम इसकी डेफिनेशन को डिस्कस करते हैं कि व्हाट इज डिफरेंशियल इक्वेशंस, एंड देन वी विल डिस्कस द ऑर्डर ऑफ द डिफरेंशियल इक्वेशंस, डिग्री ऑफ द डिफरेंशियल इक्वेशंस, एंड टू सॉल्व द फर्स्ट ऑर्डर डिफरेंशियल इक्वेशंस बाय वेरियस मेथड्स। तो फर्स्ट ऑफ ऑल, व्हाट इज द डेफिनेशन ऑफ द डिफरेंशियल इक्वेशन? डिफरेंशियल इक्वेशंस क्या होती है? तो डिफरेंशियल इक्वेशन any equation which contain dependent variable, independent variables and various differential coefficients of the dependent variables with respect to independent variable. तो बच्चों ये dependent and independent variables क्या होते हैं? यदि किसी differential equation में x हो, y हो, डी वाई अपॉन डी एक्स वाली टर्म भी हो, एंड डी टू वाई अपॉन डी एक्स स्क्वायर वाली टर्म भी हो और कॉन्स्टेंट टर्म भी हो, तो हम कहेंगे कि ये वाई जो है वो डिपेंडेंट वेरिएबल है एंड एक्स जो है वो इंडिपेंडेंट वेरिएबल है। तो एक्स इज इंडिपेंडेंट वेरिएबल, वाई इज डिपेंडेंट वेरिएबल, and dy upon dx, d2y upon dx square and so on are the various differential coefficients of the or various derivatives of the dependent variable with respect to independent variable x. तो इन की वजह से बच्चों differential equation की definition बनती है any equation which contain dependent variable, independent variable and various differential coefficient of dependent variable with respect to independent variable. With respect to independent variable. तो ये बच्चों independent variable, dependent variable, because dy upon dx, derivative of y depends upon x, and any differential equation which contain these is called differential equation. For example, d2y upon dx square plus 7 into dy upon dx plus y is equal to 0. This is an example which contain one dependent variable and derivative of the dependent variable with respect to x, hence it is a differential equation. So this is the definition. ये बच्चों इसकी definition होती है सबसे पहले differential equation. अब हम terms discuss करेंगे order and degree of the differential.
ऑफ द डिफरेंशियल अग्रीमेंट The order of the differential equation is same as the order of the highest order derivative present in that differential equation. The order of the differential equation is same as the order of the highest order derivative present in that differential equation. Now let us discuss the order of the differential equation with example. Example, like 2 into d2y upon dx square plus 3 into dy upon dx raised to power 3 plus 7y is equal to 3. This is the differential equation. And in this differential equation, the highest order derivative is this. d2y upon dx square upon d2y upon dx square. This is the highest order derivative. This is the dy upon dx. It is not the highest order derivative. Order यहां भी देखना होता है, ये पावर नहीं देखनी होती है. तो हाइएस्ट ऑर्डर डेरिवेटिव जो है वो सेकेंड ऑर्डर का डेरिवेटिव है. तो देयरफॉर द ऑर्डर ऑफ दिस डिफरेंशियल इक्वेशन इज आल्सो टू बिकॉज वी हैव डी टू वाई अपॉन डी एक्स स्क्वायर प्रेजेंट इन दिस डिफरेंशियल इक्वेशन विच इज द हाइएस्ट ऑर्डर डेरिवेटिव. द ऑर्डर इज ऑर्डर ऑफ द differential equation is equal to 2. तो इस तरीके से बच्चों हम ये किसी differential equation का order निकाल सकते हैं. Order निकालने के लिए आपको differential equations को solve करने की या rearrange करने की जरूरत नहीं. Fraction of second में आप उस differential equation का order बता सकते हैं. Second example, let the differential equation is d3y upon dx square plus 4 into d2y upon dx square raised to power 7 plus x into dy upon dx raised to power 3 plus y is equal. In this differential equation, we have y, dy upon dx, d2y upon dx square, and d3y upon dx square. तीन order के derivative, first order derivative भी है, second order derivative भी है, और third order derivative भी present है. तो इसलिए इसका order जो है, वो इस जो highest order derivative है, उसके ऑर्डर के ऊपर निर्भर करेगा, ना ही इसके ऊपर और ना ही इसके ऊपर. तो इसलिए द हाईएस्ट ऑर्डर डेरिवेटिव इज थर्ड ऑर्डर डेरिवेटिव, देयरफॉर द ऑर्डर ऑफ दिस डिफरेंशियल इक्वेशन इज आल्सो 3. ऑर्डर ऑफ द डिफरेंशियल इक्वेशन इज इक्वल टू 3. तो बच्चों
ऑर्डर जो है वो किसी भी डिफरेंशियल इक्वेशंस का वो होल नंबर में होता है. तो दिस इज द ऑर्डर ऑफ द डिफरेंशियल इक्वेशन. अब बच्चों हम डिस्कस करेंगे डिग्री ऑफ द डिफरेंशियल इक्वेशन. जिस प्रकार से ऑर्डर को डिस्कस किया है विद एग्जांपल, उसी प्रकार से अब हम डिग्री को डिस्कस करेंगे डिफरेंशियल इक्वेशन की विद एग्जांपल. तो बच्चों डिग्री जब निकालनी है तो सबसे पहले हमें डिफरेंशियल इक्वेशन में कोई फ्रैक्शन है पावर में या कोई शर्ड है या स्क्वायर रूट है, उन सभी को हम डेरिवेटिव्स में, तो उन सभी को हमने इरेडिकेट करना होता है, रीअरेंज करना होता है डिफरेंशियल इक्वेशन को, तब डिग्री आती है. डिग्री निकालने के लिए हमें डिफरेंशियल इक्वेशन को थोड़ा सा सॉल्व भी करना होता है. ऑर्डर निकालने के लिए हमें सॉल्व करने की जरूरत नहीं है, हम डायरेक्ट भी बता सकते हैं कि ऑर्डर कितना है, बस हाईएस्ट ऑर्डर डेरिवेटिव देखना है और उसका किस ऑर्डर का है वो ही डिफरेंशियल इक्वेशन की का भी ऑर्डर होता है. दैट्स ऑल. अब जो हम डिस्कस कर रहे हैं डिग्री ऑफ डिफरेंशियल, तो बच्चों डिग्री क्या होती है डिफरेंशियल इक्वेशन की? जब भी हमारे पास कोई डिफरेंशियल इक्वेशन दे रखी है तो सबसे पहले हमने चेक करना है कि जो डेरिवेटिव है उनकी पावर कहीं स्क्वायर रूट में तो नहीं है, फ्रैक्शन तो नहीं, तो उनके ऊपर से वो फ्रैक्शन जो है वो हमें स्क्वायर करके या फिर स्क्वायर रूट है तो स्क्वायर करके, क्यूब रूट है तो क्यूब करके, या फ्रैक्शन है तो क्रॉस मल्टीप्लाई करके, सबसे पहले हमने उनकी पावर को इरेडिकेट करना है, जो फ्रैक्शंस को इरेडिकेट करना है. उसके बाद हमने लास्ट में जो है वो हाईएस्ट ऑर्डर डेरिवेटिव ही चेक करना है और उसकी पावर देखनी है, ना कि ऑर्डर देखना है. जो हाईएस्ट ऑर्डर डेरिवेटिव है उसी के ऊपर ही निर्भर करती है डिग्री भी, परंतु वो स्केयर रूट और वो सारी चीजें फ्रैक्शन जो है वो डिलीट करने होते हैं, मतलब कुछ कैलकुलेशन करनी होती है डिफरेंशियल इक्वेशन में, तब डिग्री आती है. हर एक क्वेश्चन में कैलकुलेशन करने की जरूरत नहीं पड़ती है, कुछ प्रश्न में जो है वो डिग्री निकालने के लिए हमें कैलकुलेशन की जरूरत पड़ती है. और कई ऐसी डिफरेंशियल इक्वेशन होती हैं जिसमें डिग्री जो है वो नॉट डिफाइंड भी होती है. जैसे ट्रिग्नोमेट्रिकल फंक्शन है, उसके एंगल में यदि डेरिवेटिव आ जाए तो डिग्री इज नॉट डिफाइंड, डायरेक्टली लिखना है डिग्री इज नॉट डिफाइंड. तो लेट अस डिस्कस द डिग्री ऑफ डिफरेंशियल इक्वेशन विद द एग्जांपल्स. तो एग्जांपल इज, व्हाट इज द डिग्री ऑफ डिफरेंशियल इक्वेशन? 2 इंटू डी टू वाई अपॉन डी एक्स स्क्वायर प्लस 3 इंटू डी वाई अपॉन डी एक्स का होल स्क्वायर प्लस 7 वाई इज इक्वल टू 0. तो ये डिफरेंशियल इक्वेशन है, वेरियस डेरिवेटिव है, इनकी पावर में कोई भी फ्रैक्शन नहीं है, इसकी पावर में भी कोई फ्रैक्शन नहीं है, होल नंबर है. तो हम कह सकते हैं कि इसकी डिग्री जो है वो हम डायरेक्टली निकाल सकते हैं, हमें कैलकुलेशन करने की कोई जरूरत नहीं है. तो बच्चों जैसे कि आपको बताया गया है कि डिग्री भी हाईएस्ट ऑर्डर डेरिवेटिव के ऊपर ही निर्भर करती है, तो हाईएस्ट ऑर्डर यहां पे डी वाई अपॉन डी एक्स फर्स्ट ऑर्डर डेरिवेटिव है, डी टू वाई अपॉन डी एक्स स्क्वायर ये सेकंड ऑर्डर डेरिवेटिव है. इस हाईएस्ट ऑर्डर डेरिवेटिव का ऑर्डर नहीं अब देखना है, इसकी पावर देखनी है, इसकी डिग्री देखने के लिए इसकी पावर देखनी है, इसकी डिग्री, इसकी डिग्री 1 है. The degree of the highest order derivative present in this differential equation is 1. Hence, the degree of this differential equation is also 1. The degree of this differential equation is equal to 1 answer. This is the answer of this question, that the degree is 1. और यदि ऑर्डर पूछा हो तो ऑर्डर जो है वो हाईएस्ट ऑर्डर डेरिवेटिव जो है उसी का ऑर्डर होता है,
तो ऑर्डर इसका हाईएस्ट ऑर्डर डेरिवेटिव जो है वो सेकंड ऑर्डर डेरिवेटिव है, इसलिए यदि ऑर्डर भी निकालना हो तो ऑर्डर इज इक्वल टू 2 बट डिग्री इज 1 इन दिस डिफरेंशिएशन। तो इस तरीके से बच्चों हम ऑर्डर और डिग्री किसी डिफरेंशियल इक्वेशन की निकाल सकते हैं। अब हम बच्चों इसकी एप्लीकेशन करने जा रहे हैं। एक्सरसाइज 9.1 फाइंड द ऑर्डर एंड डिग्री ऑफ द डिफरेंशियल इक्वेशन d4y/dx^4 प्लस साइन और एंगल में आ गया वाई ट्रिपल डैश थर्ड ऑर्डर डेरिवेटिव ऑफ वाई इज इक्वल टू 0। तो बच्चों ऑर्डर निकालने के लिए हमें किसी चीज की जरूरत नहीं है, डायरेक्ट हम देखेंगे हाईएस्ट ऑर्डर डेरिवेटिव कौन सा है यहां पे। तो यहां पे थर्ड ऑर्डर डेरिवेटिव है वाई ट्रिपल डैश और यहां पे फोर्थ ऑर्डर डेरिवेटिव है d4y/dx^4। तो हम कह सकते हैं कि हाईएस्ट ऑर्डर डेरिवेटिव इस डिफरेंशियल इक्वेशन में फोर्थ ऑर्डर डेरिवेटिव है, तो इसलिए ऑर्डर इज इक्वल टू 4 एंड डिग्री इज जब किसी भी ट्रिग्नोमेट्रिकल फंक्शन के एंगल में कोई डेरिवेटिव आ जाए, जैसे फर्स्ट और थर्ड ऑर्डर डेरिवेटिव आ गया डिपेंडेंट वेरिएबल का, y का थर्ड ऑर्डर डेरिवेटिव d3y/dx^3, तो हम कहेंगे कि डिग्री ऑफ दिस डिफरेंशियल इक्वेशन इज नॉट डिफाइंड। तो डिग्री इज नॉट डिफाइंड, तो ये आ गया इसका आंसर, ऑर्डर इज 4 बट डिग्री इज नॉट डिफाइंड। एंड सेकंड क्वेश्चन इज फाइंड द ऑर्डर एंड डिग्री ऑफ द डिफरेंशियल इक्वेशन y डैश means dy/dx plus 5y = 0. We can write it as dy/dx + 5y = 0. So only first order derivative is present in this differential. This is dy/dx. If either we can write it as dy/dx + 5y = 0. The highest order derivative is dy/dx. This is first order derivative. Therefore, order of this differential equation is 1 and its power is also 1. Therefore, we can say that order of this differential equation is 1 and degree is also 1. This is degree and this is order. dy/dx ये 1 आ गया यहां पे d1y/dx^1, तो वी कैन से दैट ऑर्डर इज 1 एंड डिग्री इज आल्सो 1। तो ऑर्डर ऑफ दिस डिफरेंशियल इक्वेशन इज ऑर्डर इज इक्वल टू 1 एंड डिग्री इज आल्सो 1। तो दिस इज द क्वेश्चन नंबर 2 ऑफ द एक्सरसाइज 9.1। नाउ क्वेश्चन नंबर 3, फाइंड द ऑर्डर एंड डिग्री ऑफ द डिफरेंशियल इक्वेशन ds/dt^4 + 3s (d2s/dt^2 = 0। इस डिफरेंशियल इक्वेशन में y का रोल s कर रहा है और x का रोल t कर रहा है, मतलब s जो है वो डिपेंडेंट वेरिएबल है और t जो है वो इंडिपेंडेंट वेरिएबल। एंड हाईएस्ट ऑर्डर डेरिवेटिव इस डिफरेंशियल इक्वेशन में है, ये भी देखना होता है, ये देखना होता है कि हाईएस्ट ऑर्डर डेरिवेटिव कौन सा है, ये फर्स्ट ऑर्डर डेरिवेटिव है, ये सेकंड ऑर्डर डेरिवेटिव इज द हाईएस्ट ऑर्डर डेरिवेटिव। तो डिग्री भी इसी के ऊपर निर्भर करेगी और ऑर्डर भी इसी के ऊपर निर्भर करेगा डिफरेंशियल इक्वेशन का। तो ऑर्डर इसका 2 है, तो इसलिए डिफरेंशियल इक्वेशन का ऑर्डर भी 2 होगा, ऑर्डर इज इक्वल टू 2 एंड डिग्री इज डिग्री में इसकी पावर देखनी है, इसकी पावर 1 है, ये होल नंबर है, ये भी इसकी डिग्री होगी,
डिग्री भी इसी डिफरेंस कोफिशियंट के ऊपर निर्भर करेगा, इसकी पावर इसकी डिग्री कितनी है, इसकी डिग्री बनी। क्वेश्चन नंबर थर्ड का आंसर आ गया, ऑर्डर इज टू एंड डिग्री इज वन। तो बच्चों इस तरीके से हम किसी भी डिफरेंस कोफिशियंट का ऑर्डर एंड डिग्री निकाल सकते हैं। नाउ क्वेश्चन नंबर फोर ऑफ द एक्सरसाइज 9.1। क्वेश्चन इज फाइंड द ऑर्डर एंड डिग्री ऑफ द डिफरेंशियल इक्वेशन डी टू वाई अपॉन डी एक्स स्क्वायर रेज टू पावर टू प्लस कॉस ऑफ डी वाई अपॉन डी एक्स इज इक्वल टू जीरो। तो बच्चों ऑर्डर निकालने के लिए हमें हाईएस्ट ऑर्डर डेरिवेटिव ही चेक करना है। द हाईएस्ट ऑर्डर डेरिवेटिव इज डी टू वाई अपॉन डी एक्स स्क्वायर। यहां पे डी वाई अपॉन डी एक्स है और यहां पे डी टू वाई अपॉन डी एक्स स्क्वायर है और इसकी पावर भी टू है। तो हाईएस्ट ऑर्डर डेरिवेटिव प्रेजेंट इन दिस डिफरेंशियल इक्वेशन इज टू, देयरफॉर इट्स ऑर्डर इज ऑर्डर इज इक्वल टू टू बट डिग्री इज नॉट टू, इट इज नॉट द डिग्री ऑफ दिस डिफरेंशियल इक्वेशन। क्यों? क्योंकि एंगल जो है ट्रिग्नोमेट्रिकल फंक्शन है और बीच में एंगल जो है वो डिफरेंशियल कोफिशिएंट है डी वाई अपॉन डी एक्स आ गया। यदि यहां पे डी वाई अपॉन डी एक्स के स्थान पर एक्स ही होता तो इसकी डिग्री जो है वो भी टू आ जानी थी, परंतु यहां पे डेरिवेटिव है इसलिए इसकी डिग्री ना डिफाइंड आएगी एंड डिग्री इज इक्वल टू नॉट डिफाइंड। So this is the answer of question number 4. Order is 2 but degree is not 2, it is not defined because there is derivative present at the at the angle of a trigonometrical function. Similarly question number 6, find the order and degree of the differential equation y triple dash a whole square plus y double dash whole cube plus y dash raised to power 4 plus y raised to power 5 is equal to 0. तो बच्चों ये y dash का मतलब होता है dy वाई अपॉन डी एक्स फर्स्ट ऑर्डर डेरिवेटिव, y double dash का मीनिंग है डी टू वाई अपॉन डी एक्स स्क्वायर, y ट्रिपल डैश इज थर्ड ऑर्डर डेरिवेटिव ऑफ y विद रिस्पेक्ट टू x, डी थ्री वाई अपॉन डी एक्स क्यूब। तो हाईएस्ट ऑर्डर डेरिवेटिव इस में थर्ड ऑर्डर डेरिवेटिव, देयरफॉर ऑर्डर ऑफ दिस डिफरेंशियल इक्वेशन इज आल्सो 3 एंड डिग्री इज इक्वल टू 2 द पावर ऑफ द हाईएस्ट ऑर्डर डेरिवेटिव। दो पावर ऑफ द हाईएस्ट ऑर्डर डेरिवेटिव इज 2, देयरफॉर डिग्री ऑफ दिस डिफरेंशियल इक्वेशन इज 2 एंड ऑर्डर इज 3 बिकॉज थर्ड ऑर्डर डेरिवेटिव इज present in the this differential equation. And at last question number 7, find the order and degree of the differential equation y triple dash plus 2 into y double dash plus y dash is equal to 0. So bachcho yahan pe ye first order derivative hai dy upon dx, ye d2y upon dx square and d3y upon dx cube. Highest order derivative present in this differential equation is third order derivative. Therefore, its order of this differential equation is also order is equal to 3 and degree is equal to 1 because d3y upon dx square dx cube raised to power 3 raised to power 1 है. इस हाईएस्ट ऑर्डर डेरिवेटिव की पावर 1 है जो कि होल नंबर है, तो डिग्री इज आल्सो 1 एंड ऑर्डर इज 3। तो इस तरीके से बच्चों हम किसी भी डिफरेंशियल इक्वेशन के ऑर्डर एंड डिग्री निकाल सकते हैं। ये तरीका है, ये मेथड है। तो अब बच्चों हम एक क्वेश्चन करते हैं जिसमें ऑर्डर और डिग्री निकालने के लिए हमें डिफरेंशियल इक्वेशन को थोड़ा सा सॉल्व करना होता है, फ्रैक्शंस को दूर करना होता है।
अब बच्चों ये क्वेश्चन है ऑर्डर एंड डिग्री ऑफ द डिफरेंट कोएफिशिएंट्स 1 प्लस dy अपॉन dx डिवाइड बाय dy अपॉन dx इज इक्वल टू 2 इनटू dy अपॉन dx। तो ऑर्डर तो इसका बिना कोई कैलकुलेशन से हम बता सकते हैं कि यहां पर फर्स्ट ऑर्डर डेरिवेटिव है, चाहे न्यूमिनेटर है चाहे डिनोमिनेटर है, तो ऑर्डर इज ऑफ दिस डिफरेंशियल इक्वेशन इज 1। पर डिग्री निकालने के लिए हमें इसे सॉल्व करना होगा 1 प्लस dy अपॉन dx इज इक्वल टू 2 इंटू dy अपॉन dx का होल स्क्वायर क्रॉस मल्टीप्लाई, वी गेट dy अपॉन dx इंटू dy अपॉन dx, इट बिकम्स dy अपॉन dx का होल स्क्वायर। नाउ इट बिकम्स 2 इंटू dy अपॉन dx होल स्क्वायर माइनस dy अपॉन dx एंड माइनस 1 इज दिस डिफरेंशियल इक्वेशन बिकम्स दिस। इन दोनों को ऊपर लेंगे और इज इक्वल टू 0। अब जो हाईएस्ट ऑर्डर डेरिवेटिव इसमें dy अपॉन dx है, अब हम इसकी डिग्री भी निकाल लेंगे। ऑर्डर तो 1 है, ऑर्डर इज इक्वल टू 1 बट डिग्री इज इक्वल टू द पावर ऑफ द हाईएस्ट ऑर्डर डेरिवेटिव दैट इज 2। 2 भी है 1 भी है, तो जो बड़ी पावर होगी सेम है दोनों, तो जो बड़ी पावर होगी वो ही इसकी डिग्री होगी। डिग्री ऑफ दिस डिफरेंशियल इक्वेशन इज 2 बट ऑर्डर इज 1। तो बच्चों यहां से हम इसकी डिग्री नहीं निकाल सकते थे, डिग्री निकालने के लिए हमें इसको सॉल्व करना पड़ा और तब इसकी डिग्री का पता चला, ऑर्डर इज 1 एंड डिग्री इज 2। दैट्स ऑल। अब बच्चों एक क्वेश्चन ये है, फाइंड द ऑर्डर एंड डिग्री ऑफ द डिफरेंशियल इक्वेशन 1 प्लस वाई डैश स्क्वायर रूट इज इक्वल टू वाई डबल डैश प्लस एक्स। तो बच्चों ऑर्डर निकालने के लिए हमें इस डिफरेंशियल इक्वेशन को सॉल्व करने की कोई आवश्यकता नहीं, क्योंकि हाईएस्ट ऑर्डर डेरिवेटिव इज सेकंड ऑर्डर डेरिवेटिव, देयरफॉर ऑर्डर ऑफ दिस डिफरेंशियल इक्वेशन इज ऑलवेज 2। परंतु डिग्री हम इसकी अभी यहां से नहीं बता सकते कि इसकी डिग्री 1 है। इसकी डिग्री निकालने के लिए हमें ये स्क्वायर रूट जो है डिफरेंशियल कोएफिशिएंट dy / dx, ये स्क्वायर रूट है जो है इसको खत्म करना होगा। तो स्क्वायर इन बोथ साइड, वी गेट 1 प्लस y डैश इज इक्वल टू y डबल डैश प्लस x raised to power 2। Now it becomes 1 plus y dash is equal to y dash raised to power 2 plus x square plus 2x into y double dash, a square plus b square plus 2ab का फार्मूला लगाया। This differential equation becomes y double dash square minus y dash plus 2x into y dash double dash and minus 1 is equal to 0। इस y dash को भी right hand side में ले आए, side में लेंगे और 1 को भी right hand side में ले आए और ये minus y dash बन गया और ये minus 1 बन गया। तो बच्चों अब ये बन जाएगा y double dash के प्लस 2x इंटू वाई डबल डैश माइनस वाई डैश माइनस वाई डबल डैश होल स्क्वायर प्लस 2x इंटू वाई डबल डैश माइनस वाई डैश माइनस 1 इज इक्वल टू 0। द हाईएस्ट ऑर्डर डेरिवेटिव जो है वो वाई डबल डैश है, ये दो जगह है, तो इसलिए ऑर्डर तो डायरेक्टली इसका हो गया 2, परंतु डिग्री जो है वो हाईएस्ट ऑर्डर डेरिवेटिव की जो पावर है वो 2 मैक्सिमम है, तो इसलिए द डिग्री ऑफ दिस डिफरेंशियल इक्वेशन इज आल्सो 2। ऑर्डर इज 2 एंड डिग्री इज 2। तो इस तरीके से बच्चों हम किसी भी डिफरेंशियल इक्वेशन की ऑर्डर एंड डिग्री निकाल सकते हैं। ऑर्डर डायरेक्टली निकलता है, फ्रैक्शन ऑफ सेकंड में बता सकते हैं, एंड डिग्री निकालने के लिए हमें इस प्रकार से जो है वो कैलकुलेशन करनी होगी। स्क्वायर रूट खत्म करना है ये डेरिवेटिव का,
उसके बाद जो है वो हम हाईएस्ट ऑर्डर डेरिवेटिव की पावर देखेंगे, डिग्री देखेंगे, वही जो है वो डिफरेंशियल इक्वेशन की भी डिग्री होती है। दैट्स ऑल।